सर्दी जुकाम से बचने के लिए आज बनाते हैं जिंजर ड्रॉप्स, वो भी सिर्फ 2 इंग्रेडिएंट्स यूज करके। अदरक को पीस के जूस तैयार कर लें। एक पैन में सबसे पहले लेना है गुड़, इसमें डालेंगे अदरक का जूस और इसे धीमी आंच पे पकाना है। हम इसे तब तक पकाएंगे जब तक ये टेस्ट पास ना हो। पानी में थोड़ा गुड़ वाला मिक्सचर डालेंगे और वो इस तरीके से सेट होने के बाद टूटना चाहिए। सिलिकॉन के मोल्ड में इस तरीके से इसे सेट कर लें। बेकिंग पेपर पे डाल के आप इसे किसी चक्कू से कट भी कर सकते हैं। 15 से 20 मिनट में ये सेट हो जाएगा। उसके बाद इसे अनमोल्ड कर लें। इसके ऊपर बहुत थोड़ा सा कॉर्नफ्लावर डस्ट करेंगे ताकि ये नॉन स्टिकी हो जाए। आसान था ना? सर्दियों में आप भी इसे ट्राई करें एंड एंजॉय।